काल हूँ कपाल हूँ मेरी पहली परफॉर्मेंस जो थी वो भी कुछ भगवान शिव पर ही लिखी हुई एक कवीता थी और उसमें जो है इनसान भगवान से शिकायद करता है तो आज उस शिकायद का जो जवाब है वो सुएम भगवान शिव दे रहे है तो यहाँ पर मैं वो कवीता आपके सामने पेश करना चाहूंगी मेरी कवीता का शिर्शक है मैं काल हूँ कपाल हूँ मैं काल हूँ कपाल हूँ मैं ही महाकाल हूँ तेरे हर सवाल का जवाब हूँ, तु मुझे से प्रश्ण करता है नित रोज नए, कभी खुद से भी प्रश्ण तो किया कर, मैं काल हूँ, कपाल हूँ, मैं ही महाकाल हूँ, बता जरा मुझे बना कर, तुझे गुना क्या किया, प्राणी तुझे बना कर, सब तुझे मुफ् तू शिकायते रात दिन करता है तू मानव होकर इतरा रहा मैं महाकाल होकर भी कतरा रहा शुब्द हूँ तेरी सोच पर सोच की इस मोच पर मैं काल हूँ कपाल हूँ मैं ही महाकाल हूँ सब पेंतरे अपनाए हैं अपने सुख के लिए तूने मुझे भी बाजार में रख डाला उर्जा के सुरोत को वेपार मंडल बना डाला यहां उर्जा के सुरोतों का मतलब मंदिरों से लगाया गया है दर्शन करने आता नहीं भोग को रोग दुनिया में लगा डाला मैं काल हूँ कापाल हूँ मैं ही माहा काल हूँ छोटी सी कवीता उसमें एक बहुत सुन्दर रिष्टे को बया किया गया है और जनरली हमारी उम्र के जो लोग होते हैं वो स्पेशली अपने रिष्टे को एक प्रेमी से जोड के जादा देखते हैं चाहे वो लड़किया हो चाहे वो लड़के हो तो यह सभी के लिए है तो यहाँ पे एक प्रेमी है जो अपनी प्रेमी का को कह रहा है बातों ही बातों में ये कवीता का टाइटल है बातों ही बातों में एक बात कहे गए सुन्ती हो, कुछ कहना चाहता हूँ, ध्यान धरना जरा कुछ भी हो जाए, आंधी आए तूफा आए, एक बात मेरी मानना इस रिष्टे को बचाए रखना, संभालना समारना कुछ बचे ना बचे, तेरा मेरा साथ रहना चाहिए बातों ही बातों में एक बात कहे गए जिम्मेदारियों से बंधी हो तुम, मैं भी कुछ आजाद नहीं दोनों ही मजबूर हैं, फिर भी तेरे मेरे बीज जो पल रहा बढ़ रहा, गड़ रहा नया अभास है जानता हूँ रोज निवाला खिला सकता नहीं, मांग रोज तेरी सजा सकता नहीं फिर तु मानना तेरे माते की बिंदिया हूँ, मांग का सिंदूर हूँ बातों ही बातों में एक बात कहे गए कहां मैं दूर हूँ, माना की थोड़ा मजबूर हूँ जब मेरी याद आए पलके बंद कर लेना, दिल से याद करना मुझे महसूस कर लेना, मेरी हातों के सपर्ष को महसूस कर पाओगी, मुझे भर अपनी बाहों में आलिंगन बद हो जाना, दिल की धड़कन सुन पाओगी बातों ही बातों में एक बात कहे गए, दुनिया की इस भीड में, अपनों के इस नीड में, कुछ भी सहेजना आसान नहीं, कुछ मुश्किल है, तो प्यार को सहेजना, तेरे मेरे जाने के बाद सिर्फ वही रह जाएगा सृष्टी की स्थापना के वास्ते, नमस्कार